ये आप देख सकते हो बाथरूम डाइवेटर फिटिंग है इसमें। ये लक्की प्लम्बर, कावली रोड, देहरादून, उत्तराखंड। ये आपकी 1 पीस सीट है, ये आप देख सकते हो। हाइड्रोलिक में आपका ये 1 पीस सीट, ये डब्बा पॉइंट, ये गीज़र हॉट एंड कोल्ड वाटर के लिए, और ये आपका डाइवेटर, ये वॉल शावर। ये देखिए आपका कोल्ड वाटर, इधर हॉट वाटर है, ये मिक्स है। और शावर अगर चलाना है तो ये आपका शावर का हो चुका। अटैच बाथरूम है, डाइवेटर फिटिंग है आपकी, ये शावर है आपका, ये आपका ओपन हो चुका। वॉश बेसिन, मिक्सचर आपका, ये नीचे जो है बॉटल ट्रैप लगेगा, अभी बॉटल ट्रैप से कनेक्ट होगा, ये बॉटल ट्रैप से वॉश बेसिन मिक्सचर पत्थर के ऊपर है। ये आपका बॉटल ट्रैप आपको सामने रखा हुआ है, ये अभी फिक्स होएगा। लक्की प्लम्बर, कावली रोड, देहरादून, उत्तराखंड। CPVC फिटिंग, UPVC फिटिंग, PPR, GI, CRI, PVC फिटिंग 4 इंची, 2.5 इंची, 6 इंची, 12 इंची, सभी प्रकार की फिटिंग एवं मेंटेनेंस हेतु संपर्क करें। लक्की प्लम्बर, कावली रोड, देहरादून, उत्तराखंड। ये आपका अटैच बाथरूम कंप्लीट है।